उठो बाबू, चलो चलो चलो, स्कूल नहीं जाना क्या? चलो उठो, लेट हो जाएगा बेटा। हाँ चलो उठो, सर आ जाओ, सर दर्द हो रहा है? अरे उठो उठो, ये सब बहाने नहीं, चलो चलो उठो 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 यार, उठो उठो, गाड़ी में सो जाना यार, आओ उठो, स्कूल ले जल्दी चलो। हेलो दोस्तों, आज हम आपको लेके आए हैं ऋषिकेश शिवपुरी में। तो यहाँ पे कैंपिंग ऊपर साइड में, और ये गंगा जी नदी के किनारे आए हैं। सुबह सुबह पूरी रात भर ही कैंपिंग करी हमने। तो यहाँ पे पर पर्सन का 1200 रुपये है रेंट। काफ़ी मज़ा आ रहा है, एंजॉय हो गया नहीं भाई जी? क्यों? बिल्कुल काफ़ी एंजॉय लिया हमने भी यार। और आप देख सकते हो गंगा किनारे लोग आए हुए हैं सुबह सुबह के टाइम पे।